अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये एलजी की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है फ्रंट लोड। इसका जो मसला है, इसका सिर्फ पावर ऑन का बटन वर्क कर रहा है, बाकी ना इसका टाइमर वर्क कर रहा है, ना इसका कोई और बटन वर्क कर रहा है। तो मैंने पावर ऑन किया मशीन को, तो इसका मैं ये देखें टाइमर घुमा रहा हूँ, तो ये टाइमर इसका मूव नहीं कर रहा, यानी कि एक ही जगह पर स्टक हुई हुई है ये। और मैं जो भी बटन इसका दबा रहा हूँ वो कोई भी बटन काम नहीं कर रहा। ठीक है, तो अब मैं आपको बताऊंगा कि मुझे ये वाला इशू कैसे रिजॉल्व करना है। तो वीडियो के लास्ट तक रहिएगा ताकि आपको इसका प्रॉपर सोल्यूशन समझ आ सके। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो पहले हम सबसे पहले इसका ये कवर खोल लेंगे ऊपर वाला। ठीक है, तो आइए हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये जो इसका ऊपर वाला कवर है इसको खोल लिया। तो आपको ये इसमें नज़र आ रही होगी इसकी पीसीबी। ठीक है, इसकी ये पीसीबी है। हमने इसको अब इसको भी बाहर निकालना है। उसके बाद मैं आपको सारा समझाऊंगा कि हमने इसका जो ये मसला है कैसे सॉल्व करना है। तो अब वीडियो के आप लास्ट तक रहिएगा ताकि आपको प्रॉपर सोल्यूशन का समझ आ सके। मैंने इसके सारे पेज खोल के पीसीबी बाहर निकाल लिया है। तब हम ये इसके जैक उतारेंगे और पीसीबी को हमने मुकम्मल बाहर निकाल लेना है। तो अब मैं इसको बाहर निकालने लगा पीसीबी को, इसकी जैक उतार के। तो फिर आपको आगे बताता हूँ हमने इसको कैसे सॉल्व करना है। तो फाइनली हमने इसकी ये जो पीसीबी किट है हमने खोल लिया है। तो अब हम सीटीसी केमिकल के साथ साफ़ करेंगे। आप पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद हम हीट गन ब्लोअर से इसको हम अच्छी तरह से इसका साफ़ करेंगे जितना भी कार्बन है। तो अब वीडियो के लास्ट तक रहेगा ताकि आपको पता चल सके कि मैं इसका कार्बन कैसे साफ़ कर रहा हूँ। और फिर हमने इसको हीट गन से ड्राई करना है। इसकी पीसीबी को ड्राई करने के बाद हमने इसके जो जैक हैं उनका भी कार्बन साफ़ करना है। ठीक है, पहले हम इसको हीट गन से साफ़ करेंगे, उसके बाद हमने इसको सीटीसी केमिकल के साथ साफ़ कर लेना है और फिर दोबारा हीट गन से हमने इसे ड्राई कर लेना है। तो वो हमने जो इसकी पीसीबी है इसको हमने वापस वैसे ही हमने लगा देना जैसे हमने इसको उतारा था। तो इंशाल्लाह जो हमारी मशीन है वो बिल्कुल ठीक वर्क करना स्टार्ट कर देगी। तो आप वीडियो के लास्ट तक रहिएगा ताकि आपको पता चल सके कि मशीन सही वर्क कर रही है या नहीं कर रही। तो हमने इसके जैक जहाँ जहाँ से उतारे थे हमने वहाँ पर वापस लगा देने हैं। अब हमने इसकी जो पीसीबी है वो हमने उसके जैक लगा दिए हैं। अब हम इसकी पीसीबी को पैनल में फ़िट करेंगे और उसके बाद हम इस मशीन का ऊपर वाला कवर फिट करके हम इस मशीन को चला के देखेंगे कि सही वर्क कर रही है या नहीं कर रही। तो अब इसका हम जो पीसीबी है उसको हम इसके पैनल में फ़िट करते हैं और ये मशीन को हम पूरा क्लोज करके इसको फिर हम चला के चेक करते हैं।
तो हमने इसकी जो पीसीबी है वो हमने वैसे ही फिट कर दी है वापस, जैसे हमने इसकी पीसीबी खोली थी। तो अब हम इसको चलाकर चेक करेंगे कि इसके सारे बटन सही वर्क कर रहे हैं और मशीन भी सही वर्क कर रही है कि नहीं कर रही। तो अब मैं मशीन को पावर ऑन करके आपको चला के दिखाऊंगा। ये मैंने पावर ऑन किया। पावर ऑन करने के बाद मैं इसका टाइमर रोटेट कर रहा हूँ। तो अब देख रहे हैं मैं जैसे जैसे टाइमर रोटेट कर रहा हूँ वैसे वैसे जो लाइट है वो चेंज होती जा रही है। तो मैं अब इसका स्टार्ट का बटन दबाया तो वो भी काम कर रहा है। ठीक है, तो अब ये पानी भी निकालना शुरू कर दिया मशीन ने स्क्रीन टाइम पे वापस। ठीक है, और अभी आप देख रहे हैं इसका जो टप है वो भी घूमना शुरू हो गया। तो फाइनली जो हमारी ये पीसीबी है वो बिल्कुल ठीक वर्क करना शुरू हो गई है। ठीक है, तो अब मुझे इसी के साथ दीजिए इजाज़त। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।